तो आज सुबह जब मैं दाना और पानी चेंज करने अपने केज में आया, मेरी नज़र इन कबूतरों में पड़ी और मैंने सोचा क्यों ना 2 कबूतर पहले हैं और आज थोड़े से कबूतर और लाए जाएं। तो दोस्तों आज संडे का दिन और संडे के दिन का मुझे बहुत ज़्यादा इंतजार होता है क्योंकि संडे को लगती है मंडी। तो बस आ जाए फिर चलते हैं मंडी की तरफ और देखते हैं हमें क्या मिलता है मंडी से। तो जैसे ही मैं मंडी में एंटर हुआ तो मैं सीधा चला गया कबूतर वाली मंडी में और वहाँ जाते ही मेरी नज़र 2 कबूतर के बच्चों में पड़ी जो कि एक बच्चा बेच रहा था और ज़्यादा देर ना करते हुए मैंने वो उससे ले लिए। इसकी 2 वजह थी, एक तो ये छोटे बच्चे थे, ये हैंड टेम जल्दी हो जाते और दूसरे नंबर पे ये मुझे सस्ते मिल गए। और फिर हमने बच्चे जाली में डाले और हम निकल पड़े घर की तरफ। और घर पहुंचते ही अब आपको मैं दिखाता हूँ कि मैंने कौन से बच्चे लिए हैं और आप कमेंट करके बताइएगा कि ये बच्चे आपको कैसे लगे। तो अगर मेरा कंटेंट पसंद आया तो लाइक, सब्सक्राइब एंड कमेंट ज़रूर करें।